हेलो फ्रेंड्स, यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन घंटी को दबाना ना भूलें। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करेंगे। तो चलिए, आज हम आपके लेके आए हैं OCP अर्थात ओपन कास्ट प्रोजेक्ट में चलने वाला स्केनिया का डेस्कटॉप फंक्शन के बारे में। तो आज हम आपको डेस्कटॉप फंक्शन के बारे में बताने जा रहे हैं, TC के बारे में और घड़ी सेटिंग करने के बारे में। तो चलिए, हम लोग TC के बारे में जानेंगे और घड़ी सेटिंग करने के बारे में जानेंगे। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। तो चलिए, दोस्तों, आज हम सीखने जा रहे हैं TC के बारे में। इसके बारे में सीखने जा रहे हैं और इस फंक्शन के बारे में जानेंगे। इस 4 स्विच का फंक्शन के बारे में हम जानेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों, मैं आपको ये बता दूं कि ये जो रेगुलेटर है, जो TC हम लोग बोलते हैं, TC के बारे में जानते हैं। तो यहाँ देखिए लिखा TC का फुल फॉर्म होता है, T का मतलब होता है टेल और C का मतलब होता है क्रोन, मतलब टेल क्रोन। हमारे चक्का में 2 डिफरेंशियल लगे हुए हैं, दो पीछे 2 बीच में, 2 डिफरेंशियल लगे हुए हैं। दोनों डिफरेंशियल में कोई एक कनेक्ट करने का काम करता है। क्या कनेक्ट काम करता है? इस हमारे दोनों डिफरेंशियल में 4 एक्सल हैं, 4 एक्सल हैं। ये TC क्या करता है कि चारों एक्सल को कनेक्ट करने का काम करता है। और TC का मतलब होता है फुल फॉर्म टेल क्रोन। 2 टेल क्रोन, 2 टेल 2 क्रोन डिफरेंशियल में लगे हुए हैं। तो सबसे पहले हम स्विच को अच्छी तरह समझना होगा। अगर हम 2 एक्सल हैं, पीछे का 2 चक्का का एक्सल अगर हम कनेक्ट करना चाहते हैं तो एक बार इसको कनेक्ट करने के लिए इसको कनेक्ट के लिए आपको जब गाड़ी स्टार्ट है उस समय क्या करना है, आपको न्यूट्रल कर लेना है। न्यूट्रल करने के बाद ही इस TC को आप यूज करेंगे, न तो न्यूट्रल में नहीं करेंगे और गियर के साथ ही इसको कनेक्ट करेंगे तो ये गियर फंस सकता है, एक्सल कनेक्ट सही से नहीं होगा, टूट भी सकता है, आपका टेल क्रोन टूट भी सकता है। इसीलिए हम इसको जब भी करेंगे तो गाड़ी न्यूट्रल करने के बाद, जैसे ही हम एक बार इसको स्विच ऑन करेंगे, रेगुलेटर एक बार इस ऑप्शन में लाएंगे तो पीछे का 2 चक्का का एक्सल एक साथ कनेक्ट होगा, टेल क्रोन में एक साथ कनेक्ट होगा और 2 चक्का को एक बार राउंड करेगा, एक साथ राउंड करेगा। यहाँ पर एक ऑप्शन में, अगर हम सेकेंड ऑप्शन में यहाँ पर करते हैं तो हमारा दोनों डिफरेंशियल, यानी कि 2 चक्का पीछे 2 चक्का आगे का जो डिफरेंशियल है, तो चारों 4 एक्सल एक साथ कनेक्ट होगा और टेलक्रोन के मदद से चारों चक्का एक साथ घूमेगा यहाँ पर। तो इसको अच्छी तरह से समझ लेना है और थोड़ा सा हम बता देते हैं आपको इसको यूज कैसे करना है। जब आप इसको लगाएंगे उस स्थिति में, कब जब आप चढ़ाई पर चढ़ रहे हैं, नहीं चढ़ रहा है डंपर या किसी बरसात में, चाहे सूखा में अगर रगड़ रहा है, चढ़ नहीं रहा, तो उस स्थिति में आप लगा सकते हैं इसको। और इसको लगाने के बाद आप जिस तरफ मूव करेंगे अपना गाड़ी को, स्टीयरिंग आपका उसी तरफ होना चाहिए। आप स्टीयरिंग को ज़्यादा नचाएंगे नहीं और मोड़ पर ज़्यादा विशेष करके इसको ज़्यादा मोड़ेंगे नहीं, अन्यथा आपका डिफरेंशियल टेलक्रोन खराब हो जाएगा, बीडी हो जाएगा, टूट जाएगा, डैमेज हो जाएगा। तो हम इसको सावधानी से यूज करेंगे। तो ये सिर्फ ये समझ लीजिए कि यह बहुत बड़ा मास्टर है स्केनिया का। 4 एक्सल को कनेक्ट करने का ताकत है इसमें। हम इसके मदद से हम किसी चढ़ाई या किसी जगह पर हम सुविधा से आसान से इसको हम मूव कर सकते हैं, अपना गाड़ी को आगे ले जा सकते हैं। तो हम जब भी काम हो जाए और इसको यूज करने हो जाए तो हम गाड़ी खड़ा करके न्यूट्रल कर लेंगे। न्यूट्रल करने के बाद इसको हम तब छोड़ाएंगे। लगाना है तो न्यूट्रल करके लगाना है, छोड़ाना भी है तो न्यूट्रल करके ही छोड़ाना है। तो हम इसको अच्छी तरह से समझ लेंगे और यूज करेंगे। गलती से भी मिस्टेक ना करिएगा, नहीं तो गड़बड़ा जाएगा आपका डिफरेंशियल, ठीक है। तो चलिए इस रोटर के बारे में हम जान चुके हैं। अब हम बात करेंगे इस बटन के बारे में। देखिए 4 बटन दिया हुआ है, तो 1 घंटा और मिनट सेट करने के लिए है। तो दोस्तों
घंटा मिनट सेट करने के लिए एक घड़ी, ये पहला स्विच जो है इसको आप दबा के रखेंगे 3 सेकेंड, 3 सेकेंड इसको दबा के रखेंगे तो आपका यहाँ पर डेस्कटॉप में टाइम बताएगा। तो उस टाइम को देख लेना है और घंटा को हम माइनस करेंगे 3 2 1 और बढ़ाना है तो 3 3 4 5 6, इस तरह से घंटा को सेट कर लेंगे। घंटा को सेट करने के बाद हम एक बार फिर पुश करेंगे तो ये मिनट की ओर चला जाएगा। वहाँ पर मिनट करना है तो 25 मिनट करना है तो 26 जब 27 तो 25 करना है, 26 27 करना है तो प्लस करेंगे और माइनस करना है मिनट को तो माइनस करेंगे। और जब दोनों सेट हो जाएगा तो एक बार फिर इसको स्विच ऑन कर देना है तो घड़ी आपका सेट हो जाएगा। और ये स्विच जो है 0, इसको एक बार पुश करेंगे आप तो यहाँ किलोमीटर आपको दिखाएगा नीचे साइड में डेस्कटॉप में। एक बार स्विच ऑन करेंगे तो टिप में कितना किलोमीटर आप चलें, टिप लेकर कितना किलोमीटर चले, तो एक बार दबेंगे तो टिप कितना किलोमीटर चले 100 दर्शाएगा। फिर एक बार और अगर पुश करेंगे तो खलिया गाड़ी कितना किलोमीटर चलेगा 100 दर्शाएगा। तो इस स्विच के बारे में हम जान गए। तो चलिए आज का वीडियो इस पर ख़त्म होता है और हम सीख चुके हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करेंगे और आगे के वीडियो के लिए हम फिर आपके पास आते हैं, फिर मिलेंगे दोस्तों। हेलो, टाटा, बाय बाय, धन्यवाद। सीखिए, सब्सक्राइब करिए। ओके।